अजीब सी खुशी होती है मुझे ऐसी जगहों पे, और ऐसा लगता है कि आई जस्ट वांट टू ट्रैवल मोर। वो कहते हैं ना कि लिव इन द मोमेंट। वेल, दिस इज व्हाट ट्रैवल मीन्स टू मी। आई गेट एक्साइटेड, आई गेट इमोशनल, आई फील एवरीथिंग। एक अजीब सी खुशी होती है मुझे ऐसी जगहों पे, और ऐसा लगता है कि आई जस्ट वांट टू ट्रैवल मोर। वो कहते हैं ना कि लिव इन द मोमेंट। वेल, दिस इज व्हाट ट्रैवल मीन्स टू मी। आई गेट एक्साइटेड, आई गेट इमोशनल, आई फील एवरीथिंग। एक अजीब सी खुशी होती है मुझे ऐसी जगहों पे, और ऐसा लगता है कि आई जस्ट वांट टू ट्रैवल मोर। वो कहते हैं ना कि लिव इन द मोमेंट। वेल, दिस इज व्हाट ट्रैवल मीन्स टू मी।